दोस्तों ये है स्विट्जरलैंड। इसकी खूबसूरती पूरी दुनिया में ही नायाब है। मतलब स्विट्जरलैंड जैसी खूबसूरती आपको पूरी दुनिया में किसी देश में देखने को नहीं मिलेंगी। लेकिन आखिरकार स्विट्जरलैंड को इतना खूबसूरत रखना पॉसिबल कैसे हो पाया है? इसके दो तीन कारण बनते हैं, लेकिन मेन रीजन है कि स्विट्जरलैंड ने आज तक कोई भी वॉर नहीं लड़ी है, ना ही ये देश दोनों वर्ल्ड वॉर में शामिल हुआ है। इसीलिए ये देश बिलियनियर्स की पहली पसंद रहता है। वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 के समय यहाँ कई सारे बिलियनियर्स ने एंट्री की है। ये देश रईसों के लिए पहली पसंद मानी जाती है और यहाँ की बैंक मतलब स्विस बैंक भी। अब जिस देश में लोग अच्छे रहेंगे वो देश भी तो अपने आप अच्छा हो ही जाएगा। यही कारण है कि आज स्विट्जरलैंड दुनिया के सबसे सुरक्षित और खूबसूरत देशों में से है।